हेलो स्टूडेंट्स, आई एम डॉक्टर शिवानी। इससे पहले के वीडियोस में हमने पढ़ा नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। आज हम कंटिन्यू करेंगे विद प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट। प्रिंसिपल का क्या मतलब है? प्रिंसिपल का मतलब होता है सिद्धांत। हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे गाइडिंग प्रिंसिपल्स होते हैं जो उसकी मदद करते हैं टू टेक डिसीजंस, डिफरेंट सिचुएशंस को हैंडल करने के लिए, अलग अलग तरह की प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए। जिन प्रिंसिपल्स की मदद से वो इंसान अपनी लाइफ में डिसीजंस लेता है उसको कहते हैं प्रिंसिपल्स। द सेम गोज फॉर प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट एज वेल। मतलब कि वो प्रिंसिपल्स जो मैनेजमेंट को, मैनेजर्स को हेल्प करते हैं टू टेक डिसीजन इज नोन एज प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट। अ ब्रॉड एंड जनरल गाइडलाइन फॉर डिसीजन मेकिंग एंड बिहेवियर। मतलब ऐसी गाइडलाइंस जो मैनेजर्स को डिसीजन मेकिंग में हेल्प तो करती ही हैं और उनके बिहेवियर को इन्फ्लुएंस भी करती हैं। एग्जाम्पल कुड बी, अगर किसी मैनेजर ने अपने सबॉर्डिनेट्स की प्रमोशन करनी है तो एक प्रिंसिपल हो सकता है मेरिट। मतलब कि जो जितना अच्छा काम करेगा उसकी उतनी जल्दी ही प्रमोशन होगी। तो ये प्रिंसिपल ऑफ प्रमोशन क्या है? मेरिट। दूसरा मैनेजर फॉलो कर सकता है सीनियरिटी। मतलब कि मेरिट से या परफॉर्मेंस से मतलब नहीं है, आपके टेन्योर पे डिपेंड करता है। आप जितने सीनियर हैं उतनी जल्दी आपकी प्रमोशन होगी। तो एक हमारा टेक्निक है प्रमोशन, और उसको हमने अचीव करने के लिए अलग अलग प्रिंसिपल्स हम फॉलो कर सकते हैं। फ्लेक्सिबल। द प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट का सबसे सेलिएंट कैरेक्टरिस्टिक इज दैट द प्रिंसिपल्स आर फ्लेक्सिबल, अनलाइक साइंस प्रिंसिपल। साइंस में क्या होता है, अगर आप 2 यूनिट ऑफ हाइड्रोजन में 1 यूनिट ऑफ ऑक्सीजन मिलाएंगे तो वो वाटर ही बनेगा, राइट? अगर आपका ग्रेविटेशनल लॉ है तो वो एप्लीकेबल सब जगह है, वो फिक्स्ड है, वो चेंज नहीं होता। बट जो मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स हैं दे चेंज। व्हाई दे चेंज? बिकॉज दे डील विद ह्यूमन बिहेवियर, एंड ह्यूमन बिहेवियर क्या होता है? इट इज चेंजिंग। ह्यूमन बिहेवियर इज नॉट स्टैटिक, इट कीप्स ऑन चेंजिंग। एक इंसान हर समय एक जैसा बिहेव नहीं कर सकता। बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो उसके बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करते हैं। तो इसीलिए, क्योंकि जो मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स हैं उन्होंने लोगों के साथ डील करना है, ह्यूमंस के साथ, एम्प्लॉयज़ के साथ, मैन पावर के साथ, कस्टमर्स के साथ, सप्लायर्स, देयर आर वेरियस स्टेक होल्डर्स। तो ह्यूमन बिहेवियर की वजह से जो प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट हैं दे आर नॉट fixed, they are not rigid, but they are flexible, they are universally applicable. फ्लेक्सिबल है बट यूनिवर्सली एप्लीकेबल भी है। क्या मतलब है यूनिवर्सली एप्लीकेबल का? मतलब कि चाहे कोई छोटी ऑर्गेनाइजेशन है या बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है या मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन है, बट द प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट आर एप्लीकेबल इन एवरी टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। दे आर फॉर्म्ड बाय प्रैक्टिस एंड एक्सपेरिमेंटेशन। प्रैक्टिस का मतलब कि हमने जैसे पहले बोला कि वो फिक्स्ड नहीं है, फ्लेक्सिबल है। तो जैसे जैसे मैनेजर्स डील करते हैं अलग अलग तरह के ह्यूमन बींग्स के साथ, अलग अलग ह्यूमन बिहेवियर के साथ, तो हमारे प्रिंसिपल्स बनते हैं। मतलब कि प्रैक्टिस, मैनेजर्स की प्रैक्टिस के बेसिस पर, उनके एक्सपीरियंस के बेसिस पर प्रिंसिपल्स बनते हैं। एंड एक्सपेरिमेंटेशन। एक्सपेरिमेंटेशन का मतलब इट हैज़ इट्स रूट फ्रॉम साइंस। मतलब कि कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। मतलब ऐसी सिचुएशन थी, एक्स सिचुएशन में ये सॉल्यूशन है, वाई प्रॉब्लम में ये सिचुएशन है। तो दिस इज, दे आर फॉर्म्ड ऑन द बेसिस ऑफ प्रैक्टिस एंड एक्सपेरिमेंटेशन। एज आई टोल्ड यू अर्लियर इन लास्ट वीडियोज दैट मैनेजमेंट हैज इवॉल्व्ड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. Management is as old as civilization, but it has evolved. The same goes for principles of management as well. They have evolved over a period of time. So in today's video, we'll discuss the two school of thoughts, the two classical school of thoughts given by Taylor and Henry Fayol. So first we'll discuss the contributions made in the principles of management by Taylor, Frederick Taylor. The Frederick Taylor, he was an American mechanical engineer and who completed his degree in mechanical engineering. He is most famously known as father of scientific management. He gave the concept of scientific management. अगर हम बात करते हैं early days of industrial revolution, जब
इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन शुरू ही हुआ था, उन दिनों में देयर वाज नो एस्टैब्लिश्ड थ्योरी फॉर फैक्ट्री ओनर्स, मतलब जो फैक्ट्री के मालिक थे उनके पास देयर वाज नो रेडीमेड सॉल्यूशंस, देयर वाज नो एस्टैब्लिश्ड थ्योरी जिसकी मदद से वो डिसीजंस ले सकते। तो वो क्या करते थे, प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए या कोई भी डिसीजन लेने के लिए या किसी भी सिचुएशन को हैंडल करने के लिए वो अपने दिमाग का इस्तेमाल करते थे। दे यूज टू हैव देयर पर्सनल जजमेंट टू टेक डिसीजंस, जो उनको ठीक लगता था वो वही उस सिचुएशन में करते थे। इसको हम क्या कहते हैं, रूल ऑफ थंब, मतलब कोई साइंटिफिक रीज़न नहीं था किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, बट जो उनको ठीक लगता था वो करते थे। तो इसका सबसे बड़ा नुकसान क्या था, इससे हमें एफिशिएंट वे नहीं पता चलता था। मीन्स कि किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का बेस्ट वे आउट क्या है, और जब तक हमें किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का बेस्ट वे आउट नहीं पता होगा, वी कैन नॉट इंक्रीज आर एफिशिएंसी। वी कैन बी इफेक्टिव बट वी कैन नॉट इंक्रीज आर एफिशिएंसी. That is why the Taylor, he came up with the idea of scientific management to increase the efficiency, to increase the maximum output, to increase the productivity levels of the factory owners. Now what is scientific management? Scientific management का मतलब है मैनेजमेंट जो कि साइंस के ऊपर बेस्ड हो। जैसे हमने पहले बात करी कि मैनेजमेंट इज बोथ आर्ट एज वेल एज साइंस। तो साइंटिफिक मैनेजमेंट जब साइंस की हेल्प लेती है, जब साइंस के प्रिंसिपल्स के थ्रू अपनी एफिशिएंसी को मैक्सिमाइज करती है, तो दैट इज़ नोन एज साइंटिफिक मैनेजमेंट। फर्स्ट स्टेप इन साइंटिफिक मैनेजमेंट इज़ डिफाइनिंग अ प्रॉब्लम। डिफाइनिंग अ प्रॉब्लम सबसे ज़रूरी है, प्रॉब्लम को डिफाइन करना। अगर हमें यही नहीं पता कि हमारी प्रॉब्लम क्या है तो हम उसका सॉल्यूशन कैसे ढूंढेंगे। तो प्रॉब्लम कुड बी एन नंबर ऑफ प्रॉब्लम। हो सकता है कि जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं दे आर नॉट मोटिवेटेड, इट इज़ अ प्रॉब्लम। हमारा मार्केट शेयर कम हो रहा है या हमारा मार्केट शेयर स्टेगनेटेड है, बढ़ नहीं रहा है, अगेन अ प्रॉब्लम। हमारे कस्टमर्स आर नॉट हैप्पी, अगेन अ प्रॉब्लम। हमारी प्रोडक्टिविटी कम हो रही है या हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ रहा है, ये भी बिजनेस के लिए, फैक्ट्री ओनर्स के लिए एक प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले साइंटिफिक मैनेजमेंट में हम करते हैं डिफाइनिंग अ प्रॉब्लम, अपनी प्रॉब्लम स्टेटमेंट हम डिफाइन करते हैं। देन इज डेवलपिंग ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस। अगेन एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के देयर कैन बी डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स। तो हम सब उसके बाद प्रॉब्लम डिफाइन करने के बाद अलग अलग ऑल्टरनेटिव्स चार्ट आउट कर लेंगे कि इसको हम किन अलग अलग तरीक़ों से सॉल्व कर सकते हैं। देन इज एंटिसिपेटिंग कंसिक्वेंसेस। एंटिसिपेटिंग कंसिक्वेंसेस का मतलब हर ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन का क्या कंसिक्वेंस होगा। जब हमें कॉन्सिक्वेंसेस पता होंगे तभी हम ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि विच इज़ द बेस्ट मैथड टू solve the problem which we have defined in first stage. So first defining problem, then developing all the alternatives that are possible to solve a problem, and then हम उन सब ऑल्टरनेटिव्स के कॉन्सिक्वेंसेस को डिफाइन करते हैं, एंटिसिपेट करते हैं। मतलब कि कॉन्सिक्वेंसेस में हम हर ऑल्टरनेटिव का कॉस्ट देखेंगे। प्रॉब्लम को हमने सॉल्व करना है बट उसको हमने कॉस्ट को कम से कम रखते हुए सॉल्व करना है। तो एंटिसिपेटिंग कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब है कि हम जो हमारे ऑल्टरनेटिव्स हैं उनको कॉस्ट और रिटर्न की टर्म्स में इवैल्यूएट करेंगे कि कितनी कॉस्ट है और कितनी जल्दी हमें रिटर्न मिल रही है। एंड देन ड्राइंग कंक्लूजन्स। ड्राइंग कंक्लूजन्स का मतलब वी फाइंड वन बेस्ट वे आउट ऑफ ऑल द ऑल्टरनेटिव्स। हमने जितने ऑल्टरनेटिव्स डिफाइन करे हैं, हम उन ऑल्टरनेटिव्स में से उनकी कॉन्सिक्वेंसेस के बेसिस पर बेस्ट ऑल्टरनेटिव को डिसाइड करते हैं। तो दैट इज़ ड्राइंग कंक्लूजन। सो दिस इज साइंटिफिक मैनेजमेंट। यहाँ पर हम थंब रूल को फॉलो नहीं कर रहे हैं। दे आर नॉट इम्प्लाइंग ओनली देयर पर्सनल जजमेंट। द फैक्ट्री ओनर्स यूजेस साइंटिफिक मैनेजमेंट टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स। तो स्टूडेंट्स, today we discussed the principles of management in basic as well as the basic concept of the scientific management. In the next video, we'll continue with the techniques and the principles of scientific management. See you soon.